ये जो स्टिमुलेशन सेंटर है इसमें ऑलरेडी ये सारी चीज़ें स्क्रीन इसलिए ऑन रखी गई है क्योंकि यहाँ पर अभी क्लासेस होने वाली है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर सारी चीज़ें अवेलेबल है इस तरीके से। और ये यहाँ का है स्टिमुलेशन सेंटर। जब आप थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर, फिफ्थ ईयर में पढ़ाई करते हैं तो आपको ये सारे अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगे Сайбери Стрит Медикал Университет мне. Я не включал, да, но раз его ребята включили, потому что здесь займутся дела, то и... सो अभी मैं एक स्टिमुलेशन सेंटर में आया हुआ था और यहाँ पर जब टेस्ट लेते हैं तो उसके बारे में भी हमने बात की, यहाँ पर किस तरीके से टेस्ट होता है वो हम अभी आपको मैं दिखाता हूँ। И проводится быстрое достаточно тестирование. Там много вопросов там не надо, чтобы понять, в чем. Я первый раз такой смотрел. Знаете? Да. Скажите подробнее. Подробнее. Соответственно, вот в таким... Ага. Ой, что-то не то нажал. Вот в таком виде, соответственно, это запускается. Давайте нажму. Это устаревшая модель, но она еще достаточно хорошо дюжит. И мы пользуемся ими. Но сейчас еще мы закупим практически для каждого кабинета их. Угу. Вот. То есть здесь Hello, номер один. Угу. То есть мы выдаем специально по списку, чтобы понять, кто есть кто, если что. То есть при оценке... Ну, запускаем. А, начать экзамен я еще не нажал. Сейчас. Так, остановить сначала. Вот. Сейчас пошло дело. Вот. То есть здесь он ожидает, что мы ответим, да? То есть он спрашивает, какой. Читаем, выбираем из них. Зеленый, желтый, красный и так далее, да? Все, один из одного ответили. Мы можем либо обсудить и посмотреть уже результат. Можем сейчас, ничего не обсуждая, уже дальше передвинуться на следующий. И приступить к выполнению следующего. Он нас опять спрашивает. Ждет от нас ответа. Да, ну, допустим. Так. Все, и так далее. То есть мы быстренько пробегаем. А можно было и сразу посмотреть. Результат. Да. Первая вещь. Там все студенты сядут. और ये आपको जो क्वेश्चंस वगैरह जो भी है यहाँ पर शो होगा इस प्रोजेक्टर के थ्रू। और आपको लाइक एक एक बच्चों को ये एक स्मार्ट रिस्पॉन्स करके एक रिमोट आपको दिया जाएगा। फॉर एग्जांपल आपको ये एक नंबर का रिमोट देते हैं, ठीक है? तो क्वेश्चंस आपको यहाँ पर पुट होंगे, सारे बच्चे यहाँ पर लाइन से बैठेंगे। उसके बाद आपको जो भी क्वेश्चंस वहाँ पर पूछा जाएगा तो इसमें पूछेगा कि इसका आंसर क्या है। तो ये इसका ऑप्शन है 1, 2, 3, 4, 5, ये जो 5 ऑप्शंस है ना, तो इसी में आपको क्लिक करना है जो आपके आंसर हैं और वो सारी चीज़ें रजिस्टर्ड होगी इसमें। तो आप यहाँ से जो टीचर हैं वो सारी चीज़ें देखेंगे और वो एट द एंड रिज़ल्ट आपके पास आएगा। और по хорошо. और ये आपको जो डिवाइस मिलता है वो क्यों मिलता है? ताकि कोई बच्चा चीटिंग ना करे। और फॉर एग्जांपल होता क्या है, कई बार टेस्ट होते हैं तो आज आपको पेपर मिला और आपने नेक्स्ट डे उसको सारे हॉस्टल में बांट दिया, वो चीज़ें यहाँ पर नहीं हुई। जितना आपको आता है उतने का ही आपको मार्क्स मिलेगा। सो सर, दिस इज़ द गुड थिंग अबाउट सेगमेंट। और ये बहुत अच्छी चीज़, मुझे ये डिवाइस काफ़ी अच्छी लगी। तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ईजी होगा और अच्छा होगा आगे चल के किसी भी स्टूडेंट्स को यहाँ पढ़ाई करने के लिए, ताकि आप जो आपको पता है आप उसी का आंसर करेंगे। इट्स नॉट लाइक कि आपको पीडीएफ कोई आपको मिल गया तो आप फिर सारी चीज़ें कंटिन्यू कर रहे हैं। наложил его, да? То есть мы сразу, смотрите как. То есть до наложения было бы вот так все пусто. Да? То есть как только мы накладываем, мы совсем оператор должен подключить его. То есть он отображается вот здесь. То есть насыщение почти под 100. Вот это тут показывает, да? Это насыщение, да. Так, अभी हमने यहाँ पर सारा SPO2 सारी चीज़ें दिख रही है, सिर्फ हमें पल्स ऑक्सीमीटर यहाँ पर लगाना है और वहाँ पर सारी चीज़ें शो होगी। सो इट्स नॉट लाइक ये सिर्फ एक रोबोट है स्टिमुलेशन सेंटर में, ये एक ऐसा रोबोट है जहाँ पर आप सारी चीज़ें ईजिली वहाँ पर चेक कर सकते हैं। Насчет дышит, вы можете спасти.
он только они не будет отвечать, да? То есть, соответственно, как только наложили, нам операторы обязательно в порядке ключ отведения. Ну, то есть во втором отведении. И так далее. То есть при оценке, соответственно, дыхания мы можем вывести, как будто бы к нему подключены все датчики и выводится все на диагностический монитор. То есть, как бы, для чего это делается? Чтобы обучающийся мог контролировать текущее состояние пациента. То есть ему не надо было каждый раз подбегать и перемерять. Он будет уже как будто бы видеть. И будет показывать. Да, это немножко упрощает обучение, процесс. Ага. Потому что иначе, конечно, он должен перемерять постоянно все. То есть мониторировать витальные функции своего пациента. Как только он выполнит свои процедуры и будет ожидать скорую, он все равно должен продолжать его мониторировать. То есть пытаться уследить все... सो पहले क्या होता था, जब भी ब्रीफिंग की बारी आती थी तो एक ही चीज़ होता था कि हम पहले स्टिमुलेशन सेंटर में जब बच्चे आते थे तो हम पहले उनको पढ़ाते थे, उसके बाद यहाँ पर उनके जो टीचर्स हैं, उनके जो ग्रुप के टीचर्स हैं, वो उनको स्टिमुलेशन सेंटर के अंदर इन रोबोट्स के पास लेके आते थे ताकि बच्चे सीख जाएँ। बट आगे की चीज़ें देखते हुए, जैसे जैसे बच्चे बढ़ते गए, जैसे जैसे पढ़ाइयाँ बढ़ती गई, जैसे जैसे बैच का फॉर्म होता गया, हमने कुछ चेंजेस किए हैं। हमने यहाँ पर चेयर्स वगैरह सारी चीज़ें अरेंज की ताकि 12 बच्चे एटलीस्ट बैठ सके। मिनिमम हमारे पास 8 बच्चों का है, बट मैक्सिमम यूनिवर्सिटी कहती कि वी कैन टेक 12 स्टूडेंट्स। सो हम 12 बच्चों की जगह बनाकर यहाँ पर सारी चीज़ें अरेंज कर रहे हैं। और स्टिमुलेशन सेंटर में बहुत सारी ईजी क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पर, कि हमने इस जो लाइक स्टिमुलेशन सेंटर को डेवलप किया है, इस रूम की खास बात यह है, जब भी आप बाहर से आते हैं और आपको कोई भी चीज़ें यहाँ पर लाइक किसी इमरजेंसी पेशेंट को आपको हैंडल करना है, तो आपने सिर्फ उसके स्ट्रेचर पकड़ना है और सारी चीज़ें जैसे जैसे आपको अरेंजमेंट करनी है वो चीज़ें आप कर सकते हैं। तो ये आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ होगी कि जिससे आपने अपना काम फटाफट किया और उस पेशेंट को ट्रीट करना चालू कर दिया। तो ये हमने यूनिवर्सिटी में पहले दिन से ही इसलिए ये सारी चीज़ें अप्लाई किए ताकि किसी भी बच्चे को कोई भी इशू ना आए ड्यूरिंग हैंडलिंग द ओरिजिनल पेशेंट्स। तो अभी हम जो भी हम स्टिमुलेशन सेंटर में करते हैं वो सारे एक रोबोट्स के साथ करते हैं, और जो हॉस्पिटल की क्लासेस होती है वो डिफरेंटली है, तो उनकी बात अलग है। अभी हम हॉस्पिटल क्लास जाते हैं तो उसके फ्यूचर के लिए हमने क्या क्या चीज़ें करनी है, तो पहले डोर, दूसरा डोर, तीसरा डोर, फोर्थ डोर और लास्ट का डोर, तो हमने ये सारे टेबल्स पूरे अरेंज करके रखे हैं और इसमें हर एक चीज़ हमने ऐसे अरेंज किया ताकि जब भी पेशेंट को कोई भी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है तो डॉक्टर्स को पता होना चाहिए कौन सी चीज़ कहाँ पर रखी है, सो दैट इट विल बी वेरी इजी टू अंडरस्टैंड कि कब कौन सी ट्रीटमेंट हमें ज़रूरत पड़ रही है, तो कौन कौन सी दवाइयाँ कहाँ पर रखी हुई है, और बहुत जल्दी हम ईजिली उनका ट्रीटमेंट चालू कर सकते हैं। दिस इज़ द बेस्ट पार्ट, वी कैन ट्रेन अबाउट फ्रॉम आवर यूनिवर्सिटी साइड टू आवर स्टूडेंट्स हु आर कमिंग फ्रॉम देयर डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज। और हमें मेन चीज़ क्या था कि एक और आपको किस्सा सुनाता हूँ कि कोविड के टाइम पे जो भी बच्चे कहते थे कि हमें घर जाना है या फिर हमें हॉस्टल में रहकर पढ़ाई करना है, हमने किसी को अलाउ नहीं किया, सारी क्लासेस हमने ऑफलाइन करके रखी, बिल्कुल मास्क कवर, शूज़ कवर, हेड कैप कवर और एप्रन स्क्रब्स लेके आते थे बच्चे अपनी लाइक, और क्लासरूम में ही बैठ के पढ़ाई करते थे, बिकॉज वी नो कि डॉक्टर्स को क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है। अभी नेक्स्ट हम कुछ चीज़ें यहाँ पर देख लेते हैं जो जो हमें ज़रूरत के चीज़ें लग रही है यहाँ पर। सो ये स्टिमुलेशन सेंटर बच्चों के लिए बनाई गई है, तो यहाँ पर आपके कभी भी पीडियाट्रिक्स की क्लासेस चलती है तो यहाँ पर आप पाओगे कि सारी चीज़ें इस तरीके से सिर्फ और सिर्फ चिल्ड्रन के बेसिस पे बनाई गई है। सो ये जो आप अभी देख रहे हैं, जो मैंने जस्ट कंप्लेंट किया,
वो है 15/2, 15 टाइम्स आई हैव टू कंप्रेस द चेस्ट और 2 टाइम्स ब्रीथिंग। Здесь это, естественно, все происходит, проходят тренировки. Это я так просто сказал, все как всегда, как обычно, тяжелее. Дальше. В детстве, естественно... Аб आगे हम देखते हैं कि ये हमारे पास एक планшет है, एक हमारे पास टैबलेट है, और इसी से हम सारे बच्चों को पढ़ाई करवाते हैं, ताकि उनको इजी टू अंडरस्टैंड हो। जब भी उस स्टिमुलेशन सेंटर में आए तो टीचर्स उनको यहीं पर सारी चीज़ें पढ़ा देते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास पीडियाट्रिक्स के डिपार्टमेंट में हम मौजूद हैं, तो उनके लिए कौन कौन सी दवाइयाँ, कब कब कौन से ईयर में, कौन कौन से मंथ में उनको ज़रूरत पड़ती है, उस चीज़ के बारे में आज पढ़ाई हो रही थी। तो जो भी हम इस लैपटॉप में लिखते जाते हैं, सॉरी आईपैड में लिखते जाते हैं, और वो सारी चीज़ें वहाँ पर स्क्रीन पे शो कर दिया जाता है। मैं भी आपको सारी चीज़ें दिखाता हूँ। लाइक इसमें हमने कुछ 3 पार्ट बना के रखे हैं, जिसमें 8 ईयर्स, उससे कम साल, और 1 से 8 महीने तक के बच्चों के लिए है। आप स्क्रीन में देख सकते हैं, ये ब्रॉडकास्ट के थ्रू कनेक्टेड है। जो हम यहाँ पर लिखेंगे वो सारी चीज़ें दिखाया जाएगा वहाँ पर। तो इससे काफ़ी ज़्यादा ब्रॉडकास्टिंग की वजह से काफ़ी ज़्यादा बच्चों को ईजी होता है कि जब हम यहाँ पर कुछ चीज़ें लिखते हैं, वहाँ पर बच्चों को दिख रहा है, और वो अपने काम यहाँ पर एज अ हॉस्पिटल लेके सारी चीज़ें काम कर रहे हैं। तो स्टिमुलेशन, इस स्टिमुलेशन सेंटर का सबसे अच्छी चीज़ यही है। То есть круг и специальности у нас достаточно огромный. Также на наших площадях проходит аккредитация как таковая. Mm-hmm. Она принята у нас, по-моему, как раз воспринимает все этот, помните, сатурация. Mm-hmm. Не этот пальчик. Вот пальчик, который сатурацию точно почувствует. Вот. Он у нас красивый, может, как сказать, эмоции показывать, плакать, рыдать, там, хихикать, следить за вами. आपको यहाँ सिर्फ प्लेस करना है एज अ सर्जन। जब भी आप लाइक ऑपरेशन के लिए जाते हैं, ओडी में रहेंगे, तो कुछ कुछ चीज़ें को ध्यान रखना पड़ता है। तो ये प्रैक्टिस के लिए हमने स्टिमुलेशन सेंटर में ये चीज़ें रेडी की गई है। सो अभी आप देख सकते हैं, बिल्कुल सर्जरी वाले बच्चे फील कर सकते हैं जो भी आप इसके अंदर रखेंगे, और उसके बाद जब आप ऑपरेट करना चालू करेंगे किसी चीज़ को, सो आपके हैंड प्रैक्टिस के लिए काफ़ी ज़्यादा इजी होगा। क्योंकि थर्ड ईयर में अगर आप यहाँ पर स्टिमुलेशन सेंटर में आते हैं, फोर्थ ईयर, फिफ्थ ईयर, सिक्स्थ ईयर, तो आपको क्लिनिक में जाना है, सारी चीज़ें करनी है। तो दैट शुड बी वेरी इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड द फैक्ट कि हमें कौन कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है, कैसे कैसे चीज़ें करनी है। इसलिए हमारा स्टिमुलेशन सेंटर काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है उन बच्चों के लिए जो कि आकर अपनी पढ़ाई आगे अच्छे से कंटिन्यू करना चाहते हैं। तो फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ ईयर उनके लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। अब हमें देखना है कि किस तरीके से हम किसी टॉपिक का सिलेक्शन करके हम उसको ऑपरेशन कैसे कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने एक लेप्रोस्कोपी का ऑप्शन चूज़ किया, मैंने क्लिक किया ओके, अब मेरा ऑपरेशन वहाँ से स्टार्ट होता है। तो जो जो चीज़ें मैं अपने डिवाइस में करूँगा, वो चीज़ें इसमें दिखने लगी। हम वेट करते हैं लोड होने का, और इट्स लोडेड, और आप देख सकते हैं ऑर्गन अंदर में दिख रहा है, सारी चीज़ें स्टार्ट हो रही है। नाउ अगर जब भी मैं उसमें क्लिक करता हूँ, सारी चीज़ जैसे जैसे मैं बाहर से एक्ट करता हूँ, वैसी वैसी चीज़ें हमें ओरिजिनल स्क्रीन्स पे दिखने लगती है। तो जो लोग भी सर्जरी में इंटरेस्टेड हैं, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है टू अंडरस्टैंड हाउ इट वर्क्स। और किसी भी ऑपरेशन में आपको कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत है, आप किस तरीके से किसी को ऑपरेट कर सकते हैं, वो इस स्टिमुलेशन सेंटर में आपको सिखाया जाता है। इट्स सीम्स लाइक कि आप ओरिजिनल किसी चीज़ को, किसी पर्टिकुलर ऑपरेशन को आप आगे बढ़ा रहे हैं। तो आपके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है कि काफ़ी अच्छा इजी लाइक मेथड है टू अंडरस्टैंड कि किस तरीके से आपको लाइक
उस पे काम करना है. सो दिस इज द बेस्ट थिंग वी कैन प्रोवाइड ऑल द आवर स्टूडेंट्स हु आर कमिंग टू स्टडी इन साइबेरियन स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी. То есть на кафедрах это, то есть мы здесь для того, чтобы они вспомнили и применили свои навыки и исправить ошибки, вдруг они где-то что-то неправильно усвоили. So, हमने कुछ जो अरेंजमेंट यहाँ पर रखा हुआ है कुछ इस तरीके से रखा हुआ है क्योंकि हम समझ सकते हैं किसी भी मेडिकल कॉलेज में किसी भी जगह पे साफ़ सुथरा दिखना ज़रूरी है. तो इसलिए हमने कॉमन एरिया बना के रखा जहाँ पर हम सारे सामान रखते हैं. सो जिस टाइम पे बच्चे हमारे पास इस स्टिमुलेशन सेंटर में कदम रखते हैं तो हमारा मेन गोल होता है कि हम सारे बच्चों को अच्छे से अच्छे एजुकेशन दे पाएँ. तो फॉर एग्जांपल हमारे पास अभी ये स्टिमुलेशन सेंटर में एक इमरजेंसी केस आता है तो हम उसको कैसे हैंडल करेंगे. तो पहले जो भी ड्यूटी डॉक्टर होंगे उनको कॉल करके बताना पड़ेगा हॉस्पिटल में कि हमारे पास ये चीज़ें अवेलेबल है ये चीज़ नहीं है तो आप ये चीज़ें प्रिपेयर रखो क्योंकि ये बहुत सारा ज़रूरी है. अभी हम रोबोट के साथ काम कर रहे हैं आगे चल के हम रियल पेशेंट के साथ काम करेंगे तब क्या करेंगे हम. तो ये चीज़ें हमारे लिए बहुत ज़्यादा लाइक इम्पॉर्टेंट है कि हमें सारी चीज़ें इन्फॉर्म करनी है जब भी हम एम्बुलेंस से किसी पेशेंट को लेकर आते हैं. फॉर एग्जांपल यहाँ पर मेरे पास डिफिब्रिलेटर नहीं है तो मैं उसको ट्रीट कैसे करूँ. डिफिब्रिलेटर की ज़रूरत नहीं है अगर उसके यहाँ पर डिफिब्रिलेटर हमारे पास अवेलेबल नहीं है. उसके अलावा कभी किसी को डिस्पेरिया की प्रॉब्लम है किसी तरीके की और दिक्कत है तो हमें सारी चीज़ें एक हॉस्पिटल को इन्फॉर्म करनी पड़ती है. तो उस चीज़ों का हम बच्चों को बताते हैं कि ये चीज़ें अगर आपके पास नहीं है तो आप पहले बताएंगे सो दैट हॉस्पिटल विल अरेंज एवरीथिंग और जब भी पेशेंट आएगा उसे कोई किसी तरीके की किसी भी तरीके की कोई परेशानी नहीं होगी और काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा किसी पेशेंट को संभालना किसी भी सिचुएशन पे. और बच्चों के लिए भी इजी हो गया उस चीज़ को समझना कि आपके पास अगर इमरजेंसी केसेस आते हैं तो आप कौन कौन सी चीज़ें हैंडल करेंगे और क्या क्या चीज़ों पे ध्यान रखेंगे. सो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि किस तरीके से यहाँ पर एक पेशेंट आता है तो आप